الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين كتاب فطرت کے سرور پر جنام احمد رقم نہ ہوتا تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا وجود لوح و قلم نہ ہوتا یہ محفل کن فکا نہ ہوتی جو وہ امام رسل نہ ہوتا زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا تیرے غلاموں میں بھی نمایاں جو تیرا عکس کرم نہ ہوتا تو بار گاہ ازل سے ان کا خطاب خیر الامم نہ ہوتا نہ روئے حق سے نقاب اٹھتا نہ ظلمتوں کا حجاب اٹھتا فروغ بخش نگاہ عرفاں اگر چراغ حرم نہ ہوتا میرے واجب الاحترام قابل صد احترام کافی دیر سے آپ حضرات پروگرام کو سماعت کر رہے ہیں الحمدللہ قرآن کریم کی تلاوت بھی آپ نے سنی اور شعرائے اعظام کے اشعار سے آپ نے اپنے قلوب کو مجلہ و مصفہ بنانے کی کوشش کی مجھے قوی امید ہے کہ ہمارے جناب مذکر کمال صاحب توحید صاحب اکرام اکمل صاحب اور ارشاد ربانی صاحب وغیرہ ہوں جنہوں نے آپ حضرات کے سامنے کچھ کلام کرنے کی کوشش کی آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا کیا سمجھ میں آیا ہے نا اور سمجھنے کی بنیاد پر ہی تو آپ حضرات اتنا حوصلہ دے رہے تھے میں یہ سمجھتا ہوں تقریباً 12:30 بج چکے ہیں ایک بجنے کے قریب ہے آپ حضرات بالکل حوصلے کے ساتھ اور جذبے کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں یہ ایمان کامل ہونے کی دلیل ہے ہم اور آپ گویا نبی پاک جناب محمد مصطفیٰ سب کا یہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں بیٹھے ہوئے ہیں اور نعت رسول کو پڑھنے والے پڑھتے ہیں عبادت سمجھ کر نعت رسول کو سننے والے سن رہے ہیں عبادت سمجھ کر یہی وجہ ہے کہ شاعر اسلام شہنشاہ ترنم جناب جمشید جوہر نے کہا تھا کہ جو نعت نبی سننے کو تیار نہیں ہے دراصل وہ جنت کا طلبگار نہیں ہے آداب بھی ملحوظ رہے دیکھو یہاں پر یہ بزم نبی ہے کوئی بازار نہیں ہے اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ ادب کے دائرے میں بیٹھیں ذرا ہم لوگ اپنی حیات کو درست کر لیں تاکہ جو باتیں کہی جائے سنی جائے اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو عمل کا جذبہ بھی عطا فرمائے بولیے ہم لوگ ادب کے ساتھ سنیں گے یہ پروگرام ہے اصلاح معاشرہ و نعتیہ مشاعرہ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ بینر میں میرا نام کس جگہ پر ہے پھر یہ کہ حکم بھی ہوا ہے کہ میں آپ حضرات کے سامنے کچھ اشعار بھی سناؤں اور اس کے بعد کچھ آپ کے دل کے اندر ایک ایسی بات چنگاری ڈال دو جس سے تڑپ پیدا ہو جائے بولیے آپ لوگ تیار ہیں کچھ کلام پڑھ دیا جائے چونکہ سنتے سنتے سنی تو نہیں بن چکے ہیں ایک مرتبہ بولیے سبحان اللہ
अभी हमारे मुजफ्फर कमाल साहब कह रहे थे अल्लाह का कुरान अल्लाह का कलाम ये वो कलाम है जिस कलाम की हिफाजत का जिम्मा खुद खालिके कायनात ने लिया। किसने? खुद खालिके कायनात ने लिया है। और जाहिर है जिस किताब की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह रब्बुल इज्जत ले ले किसी इंसान के अंदर कैसे ये हिम्मत और जुर्रत हो सकती है कि वो इंसान अल्लाह के उस बाबरकत कलाम में चेंजिंग और तब्दीली ले आए। अभी हमारे इरशाद भाई ने कहा कि पहली बार आप हजरात के बीच आने का शरफ हासिल हुआ है। तो जाहिर है पहली बार जब कोई मेहमान आता है तो क्या उठकर चले जाते हैं या बैठ करके उनके सामने बातें करते हैं? बोलिए आपके गांव की तहजीब क्या है? हम तो सीतामढ़ी का जायजा ही नहीं बल्कि तकरीबन पूरे हिंदुस्तान और नेपाल के भी कुछ जगहों पे जाने का इत्तेफाक हुआ। मैंने देखा कि जिसके दिल के अंदर हालांकि कोई रिश्तेदारी नहीं कोई ताल्लुक नहीं ना आप हमारे बाप है ना हमारे भाई है ये रिश्तेदारी ये पड़ोसी वाला मामला कुछ भी नहीं लेकिन ये कलिमे ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर दुनिया के जिस गोशे में भी अगर एक आदमी रहता है वो गोया एक दूसरे का भाई है। इन्नमल मुमिनूना इख्वा सारे ईमान वाले आपस में भाई है। तो भाई का अंदाज एक दूसरे भाई के साथ क्या होना चाहिए? हम और आप एक दूसरे को सुने और एक दूसरे की बात को सुनकर थोड़ा मुस्कुराते भी रहे। बोलिए ऐसा होगा? ये कौन सा गांव है? मैं एक मतलब एक शेर पढ़ता हूँ आप लोग सुनिएगा। जनाब इरशाद रब्बानी साहब मशगूल हैं आप हजरात इनको छोड़ दें। हो सकता है बेचारे हिसाब किताब कर रहे हो ये अलग बात है लेकिन खैर इन्होंने बुलाया है तो मैं ये चाहता हूँ कि आपके दिलों में एक तड़प पैदा कर दो। पहले कुछ अशआर सुन लें और उसके बाद इंशाअल्लाह आपकी खिदमत मुख्तसर वक्तों में करने की कोशिश करूंगा। तो मैं पढ़ता हूँ कितने लोग जो अपने गांव से मोहब्बत रखते हैं हाथ उठा के बोलिए सुभान अल्लाह माशाल्लाह। सजनवा महफिल सरकार इरशाद भाई मैकमा पकड़िए आप लोग भोजपुरी सुनते हैं कि नहीं तो जरा बोल दीजिए सुभान अल्लाह। सजनवा महफिल सरकार सजनवा महफिल सरकार सजनवा महफिल सरकार आज देहटी में सजनवा महफिल सरकार आज देहटी में सजनवा महफिल सरकार के सजनवा महफिल सरकार सजनवा महफिल सरकार आज के थी में सजनवा महफिल सरकार आज के ललवा तै पाके गुलजार आज देहटी में ए है वाह वाह क्या बात है भाई तारिक भाई तारिक भाई आपको घबराने की जरूरत नहीं है यहाँ इंशाल्लाह तकरीर पे भी इनाम मिलेगा लोग बेदार माशाल्लाह आप अपने गांव से मोहब्बत बिल्कुल आप जो लोग उधर आप आगे आ जाइए बहुत बेहतरीन शायर है बहुत बड़े शायर है आप करीर और शायर दोनों है दोनों आप आगे आ जाइए जो लोग बैठे हैं आप जो पीछे है ना ये कुर्सी खाली पे आज बहुत मजा आएगा कसम खुदा की आइए आप लोग जाइए कि नहीं बाजार वाले में। कुछ दिनों कबल रमजान से पहले नेपाल में जाना हुआ था तो उस गांव का नाम भी बड़ा अजीबोगरीब था लोग बहुत दूर दूर बैठे हुए थे। मैंने नौजवानों से कहा कि भाइयों मैं मेहमान बन के आया हूँ कम से कम आप लोग मेरी लाज रखें आगे बढ़ जाए। सारे नौजवान दौड़े दौड़े आगे आ गए तो मुझे मौका मिला। मैंने कहा कि भाइयों जरा ये बताओ इस गांव का नाम क्या है
तो उसमें से एक चुलबुला नौजवान खड़ा हुआ, वो कहने लगा मौलाना टेढ़ा टेढ़ा। मैंने कह रहे बाबा जरा होश में रख करके बात करिए, क्या कह रहे हैं? तो उसने कहा जी गांव का नाम ही टेढ़ा। मैंने कहा कि बहुत सीधे साधे हो। मैंने कहा आगे आओ, सब लोग दौड़े दौड़े आगे। तो कहा पता नहीं बाप दादा ने क्या गलती की, गांव का नाम ही टेढ़ा पड़ गया। तो ये तो अल्लाह का फजल है, आपके गांव का नाम भी बहुत अच्छा है। हाजिर कदम लाजा फरमाए सजनवा महफिल सरकार, सजनवा महफिल सरकार आज ठेठे में, सजनवा महफिल सरकार, सजनवा महफिल सरकार, सजनवा महफिल सरकार आज के ललवा तह पाके गुलजार आज थी में, के ललवा तह पाके गुलजार आज थी। माशाल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। के ललवा तह पाके गुलजार आज थी में, सजनवा महफिल सरकार। कसम खुदा की आज का मजमा बहुत ही कामयाब है, और मैं ये समझता हूँ कि हमारे मुजक्किर भाई काफी दूर से आए, बहुत थके हुए थे, लेकिन आपकी मोहब्बतों को देख कर इनकी थकान दूर हो गई होगी। हाजिर कत्ता मुलायदा फरमाए कि आज यहाँ जो उलमा आइलने आज यहाँ जो उलमा आइलने फूल बगिया माँ खिल गैलन आज यहाँ जो उलमा आइलन फूल बगिया माँ खिल गैलन बाटे मजमा शान दा आज देखी बाटे। अल्लाह बाटे मजमा शान दार आज दे। अच्छा सदर मुशायरा भी हाजिर हो चुके हैं माशाल्लाह सुभान अल्लाह। आप हजरात की मोहब्बत आए हैं बाबा तारिक भाई, और सुनाइए और सुनाइए। असल में मुझे कहा गया है कि दोनों काम कुछ ना कुछ करना, क्या आप लोग चाहते हैं? तो जरा बोल दीजिए सुभान अल्लाह। के सजनवा महफिल सरकार आज देठी में, के ललवा फैबा के गुलजार आज देठी में, सजनवा महफिल सरकार के आज यहाँ जो उलमा आइलने आज यहाँ जो उलमा आइलन फूल बगिया माँ खिल गैलन बाटे मजमा शान दा आज देठी में, बाटे मजमा शान दा बाटे मजमा शान दा आज देठी में। ये कायनात का निजाम जो सजाया गया है हमारे और आपके आका जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की वजह से। अल्लाह रब्बुल इज्जत का कुरान कभी बदल नहीं सकता, क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने खुद अपनी महाफजत का ऐलान किया और फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफिज़ून, कि हम खुद इस कुरान के नाजिल करने वाले हैं और हम खुद इसके मुहाफिज हैं। जब अल्लाह खुद मुहाफिज है तो कोई ऐरे गैरे नथू खैरे जब कह दे कि कुरान की आयतों को चेंज किया जाए निकाला जाए, ऐसे पागल और मनहूस जब कोई अगर गैर मुस्लिम आवाज निकालता तो हम में से हर कोई इसके ऊपर आवाज बुलंद करता। लेकिन कितने अफसोस की बात है कि आज जो नाम निहाद अपने आप को मुसलमान होने का दावा करता उस कमबख्त बदबख्त मलऊन ने
ऐसी आवाज निकाली, शायद उन्हें पता नहीं कि ये कुरान की आयत तो वो है जो 7 साल के बच्चे के सीने के अंदर भी महफूज है। और कोई भी इंसान नया कुरान छाप दिया कि अब इसको लागू किया जाए, कैसे हो सकता है? बतलाओ, कुरान के नकूश को मिटाया जा सकता है, कुरान करीम के औराक को जलाया जा सकता है, अलियाज बिल्ला, लेकिन वो कुरान जो इंसान के सीनों के अंदर समा चुका है, उस कुरान को कोई भी निकाल नहीं सकता। मैं पढ़ू अगला शेर, पढ़ू शायर कहता है कि क्यों नहीं के रुश दोगे दायत का, कौन के रुश दोगे दायत का, सामान न बदला जाएगा। बोल दीजिए सुभान अल्लाह, के कौन के रुश दोगे दायत का, सामान न बदला जाएगा, के कौन के रुश दोगे दायत का, कौन के रुश दोगे दायत का, सामान न बदला जाएगा। अरे बदलेगा जमाना लाख मगर, बदलेगा जमाना लाख मगर, बदलेगा जमाना लाख मगर, कुरान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना लाख मगर, कुरान न बदला जाएगा। और हमारा यकीन है, एतमाद कामिल है कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत वाली जुबान को कोई भी इंसान दागदार नहीं कर सकता। ये चांद बदल सकता है, सूरज बदल सकता है, आसमान और जमीन का निजाम बदल सकता है, लेकिन अल्लाह के नबी का जो फरमान है वो कभी नहीं बदल सकता। हाजिर करता हूँ मुलायदा फरमाए के चांद रज की गर्दिश मुमकिन है बदल जाए, लेकिन ये चांदी सूरज की गर्दिश मुमकिन बदल जाए, लेकिन अरे ताहशीर मदीने वाले का, ताहशीर मदीने वाले का फरमान न बदला जाएगा, कौन के रुश दोगे दायत का, सामान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना लाख मगर, कुरान न बदला जाएगा। मेरे आका मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हस्ती है कि जिस नबी अलैहिस्सलाम को देखने का हर इंसान मुतमन्नी और हर इंसान बेकरार बेचैन है। यही वजह है कि जब तक नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ नहीं लाए, हर कोई को अपने ऊपर एक नाज था, फख्र था, लेकिन कसम उस ज़ाते पाक की जिसके कब्जे में जाने अल्लाह के नबी जब कायनात में आए, सबों के नाज नखरे खत्म हो गए, और वो लोग भी ये कहने पर मजबूर हुए। शायर कहता है कि दीदार जब तलक न हुआ था हुजूर का, कि दीदार जब तलक न हुआ था हुजूर का, फूलों को अपने हुस्न मुजस्सम पे नासा, फूलों को अपने
अपने हुस्न मुजस्सम पे नासा कहते हैं, कहते हैं अब ये फूल भी आका को देख कर या साहिब अल जमाल वया सैयद अल बशर, या साहिब अल जमाल वया सैयद अल बशर। वो नबी ने जो हमें और आपको पैगाम दिया है, जो दर्स दिया है, वो दर्स बहुत ही अमल करने के काबिल है। और हमारी तरक्की हमारी कामयाबी का राज यही है कि हम और आप जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए फरमान के मुताबिक अमल करें। जैसा कि अल्लाह ताला ने खुद कुरान करीम में सारी इंसानियत को एक पैगाम दिया और मुखातब करके फरमाया, कुरान करीम में खालिक कायनात ने फरमाया, मा आताकुम रसूल फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु। रसूल जो तुम्हें दे तुम उसे ले लो, और जिस चीज से अल्लाह का रसूल तुम्हें मना कर दे तुम उस चीज से रुक जाओ। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने उसवा नमूना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुबारक को बनाया। चुनांचे अल्लाह ताला ने फरमाया, लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, अल्लाह के रसूल की जिंदगी तुम्हारे लिए उसवा और नमूना है। आओ जब हमने और आपने अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफा का कलमा पढ़ लिया, जब हमने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के और मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, तो हमें और आपको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को भी मानना चाहिए, पैगंबर के फरमान पर अमल करना चाहिए। चुनांचे हमारा आप ये देखे, अल्लाह के नबी अलैहि सलाम कायनात में आकर अपनी उम्मत को क्या पैगाम दे गए। चुनांचे सरकार फरमाते हैं, मन अहब सुन्नती का नमाय फिल जन्ना, कि जिसने मेरी सुन्नत से प्यार किया, मेरी सुन्नत को इख्तियार किया, जिसने मेरे तरीके को फॉलो किया, ऐसा इंसान जन्नत के अंदर मेरे साथ होगा। अगर हम और आप ये चाहते हैं ताजदारे रिसालत मदनी करीम अलैहि सलातो सलाम की रफाकत नसीब हो, पैगंबर इस्लाम अलैहि सलाम की मईयत नसीब हो, एक सहाबी रसूल अल्लाह के नबी अलैहि सलाम के पास आए और कहने लगे, या रसूल अल्लाह मुझे आपकी जात से मोहब्बत है, लेकिन जब मैं अपने घर में जाता हूँ अपने बीवी बाल बच्चों में लग जाता हूँ तो वो कैफियत नहीं होती, लेकिन ऐ पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आपके चेहरे अनवर को देखता हूँ तो मेरे दिल के अंदर ये बात आती है, जब आपका तस्करा होता है आपकी याद आती है, मैं अपने बीवी बाल बच्चों को छोड़कर आपके चेहरे अनवर की ज्यारत कर लेता हूँ, मेरे दिल को सुकून मिल जाता है, करार मिल जाता है, मेरे दिल को इत्मीनान हासिल हो जाता है। लेकिन ऐ अल्लाह के नबी जरा गौर करें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। ऐ लोगों, सहाबे किराम कहते हैं अल्लाह के नबी का वो जुमला हम लोगों के लिए गोया ईद के दिन से भी ज्यादा खुशी का बाइस बन गया। वो सहाबी कहते हैं, या रसूल अल्लाह जब मैं दुनिया में रहता हूँ अपने घर में रहता हूँ तो फिर आपकी याद आती है, मैं आपके चेहरे अनवर की ज्यारत करता हूँ तो मुझे खुशी हासिल होती है, इत्मीनान और सुकून हासिल हो जाता है। लेकिन ये तो दुनिया का मामला है, आखिरत में आप तो जन्नत में सबसे ऊंचे दर्जे पर होंगे और मेरा तो पता नहीं मैं जन्नत में जाऊं या ना जाऊं, फिर जन्नत में जाऊं तो मेरा ठिकाना कहां पर हो, और वहां पर जब आपकी याद मुझे तड़पाएगी, ऐसे वक्त में जब ऐ नबी अली सलाम आपके चेहरे अनवर की ज्यारत ना कर सको तो फिर मेरे दिल को करार कैसे आएगा, मेरे दिल को सुकून और इत्मीनान कैसे नसीब होगा, और जब आपके चेहरे अनवर की ज्यारत ना होगी तो फिर वो जन्नत मेरे लिए जन्नती क्या। अल्लाह अकबर।
अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे दीवाने, ऐ मेरे दीवाने, ऐ मेरे जानिसार, ऐ मेरे वफादार, ये बात भी सुन लो। अल्लाह ताला की तरफ से जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पैगंबर इस्लाम से कहा, आप अपने इस महबूब से कहते हैं कि जिस इंसान ने दुनिया के अंदर जिससे मोहब्बत की है, अलमरो मामन अहब्बा, कल मैदान कयामत में उन्हीं के साथ उठाया जाएगा। फिर हमारे और आपके आका मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ लोगों, अगर ये चाहते हो कि मेरी रिफाकत नसीब हो, मेरी मईयत हासिल हो, तो ऐसे वक्त में तुम्हें चाहिए बिकसरत सुजूद, सजदे की कसरत तैयार कर लो, मतलब खूब से खूब नमाज पढ़ने लग जाओ। जो इस्लाम के अहकाम है उसके मुताबिक अमल करने लग जाओ तो मेरी रिफाकत, मेरी मईयत नसीब होगी। ये कब? जब हम और आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को फॉलो करेंगे, पैगंबर इस्लाम की बातों को मानेंगे। अब जरा हम और आप अपनी जिंदगी का जायजा लें। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने 63 साल जिंदगी लोगों के दरमियान गुजारी। पैगंबर इस्लाम की जिंदगी हमारे लिए उसवा नमूना है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उस 63 साल जिंदगी के अंदर हमें ये भी पैगाम दिया, ऐ लोगों, शादी किस तरीके से करोगे? खुशी का लम्हा आए तो नाच गाने बजानों के अंदर मशगूल न हो जाना। आज हम और आप जरा अपना जायजा ले लें कि आज जब हमारे घरों में खुशी का माहौल बरपा होता है, शादियों की महफिलें मुनाकिद होती है, तो क्या ऐसे वक्त में जिस निकाह को हम और आप सुन्नत समझ करके करते हैं और ये कहते हैं कि ये मेरे नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीके कार है, बल्कि सिर्फ हुजूर ही नहीं, अल्लाह के नबी ने फरमाया अरबाउन मिन सुननिल मुरसलीन, चार चीजें सारे रसूलों की सुन्नत, और सिर्फ खुद सरकार दो आलम मदनी ताजदार इमाम कायनात जनाबे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ही नहीं, बल्कि अल्लाह ने अपने कुरान में भी फरमा दिया, वलकद अरसलना रुसुलम मिन कबल वजअलना लहुम अज़वाजन वज़ुर्रिया। ऐ नबी, आप ऐ नबी, हम आपसे कह रहे हैं वलकद अरसलना रुसुलम मिन कबल, हमने आपसे पहले बहुत सारे रसूलों को मबूस किया, बहुत सारे रसूलों को दुनिया के अंदर भेजा, वजअलना लहुम अज़वाजन वज़ुर्रिया, हमने उन्हें औलाद, हमने उन्हें बीवियां अता के औलाद की नेमत से नवाजा। तो गोया सारे रसूलों की सुन्नत है निकाह करना, चार चीजें सारे रसूलों की सुन्नत है, बस शर्त यह है मुसलमानों कि हम और आप अपने शादियों को, अपने निकाह को, अपने खुशी के माहौल को गुनाहों से फलीद और गंदा न करें, बल्कि अपनी शादियों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुताबिक करें, तो फिर इस शादी के अंदर बरकत होगी। बेशुमार ऐसे वाकयात आते रहते हैं कि लोगों ने अपनी शादियों की बैंड बाजे बजवाए और कितने लाख रुपए खर्च किए, लेकिन पता चल रहा है कि बच्चे पैदा नहीं हो रहे, और कभी बच्चा पैदा हो रहा है तो फौरन मर जा रहा है, या शैतानियत के वो शिकार हो जाता है और वो बच्चा दीन से दूर होता चला जाता है। मुसलमानों, आखिर वजह क्या है? हमने अपनी बुनियाद को मजबूत नहीं किया, हमने बुनियाद को ऐसे ही लहवो लहित में गुजार दिया। जरा गौर तो करो, जिन शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि अलैह को हम और आप नाम से जानते हैं, हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी ऐसे ही नहीं बन गए, बल्कि हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी के माँ बाप का भी कोई किरदार रहा है, और जितने भी अल्लाह के बड़े बड़े वली बने हैं, अल्लाह के दोस्त हैं, अल्लाह के वलियों में
है जिनका शुमार होता है। आप उनके घरों का जायजा ले लें। सबके माँ बाप भी अल्लाह के बरगुजीदा बंदे गुजरे हैं जी। इसलिए हमें और आपको ये चाहिए कि अगर ये चाहते हैं कि हमारा बच्चा, अगर ये चाहते हैं हमारी औलाद कामयाब बने, दीन के अंदर रहे, ईमान अमल सारे उनकी जिंदगी के अंदर आए, तो मुसलमानों जरूरत है इस बात की कि हर बाप हर माँ गार्जियन होने का सबूत पेश करे और अपने घर को जन्नत का महल बनाने की कोशिश करे, जहन्नम का गढ़ा न बनाए। और अल्लाह के नबी ने फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रईयतिह, तुम में का हर शख्स निगरा है और उसके रियाया के बारे में पूछा जाएगा। मुसलमानों जरा सोचो, मैं सिर्फ आपके जमीर को झिझोड़ना चाहता हूँ, ये दुनिया कहाँ से कहाँ तक चली गई, मुसलमान अपने ईमान से अमले साले से कितना दूर होते चले गए। ये मोबाइल जिसके जरिए हमारा आप नेकियों का भी काम करते हैं, लेकिन ये मोबाइल क्या क्या फितना और क्या क्या फसाद बर्पा करता है, हमारा आप अपने अपने घरों का जायजा लें। जिस टीवी और सिनेमा देखने के लिए लोग एक जमाने में थिएटरों की तरफ जाया करते थे, अल्लाह के नबी ने फरमाया इत्तकू मवाजियात, तो हम तोहमत की जगहों से बचो, तोहमत की जगहों की तरफ कदम ना रखो। ऐ लोगों, आज हमने मोबाइलों के जरिए अपने औलाद को बिगड़ते हुए देखे हैं। बाप ये देखता है टेलीविजन चालू है और हमारी औलाद हमारा बच्चा उस टेलीविजन के पास मौजूद है, बाप उसको मना करने की सलाहियत नहीं रख रहा। क्यों? इसलिए कि ये बच्चा मानने को तैयार नहीं। बोलिए, ऐसा होता कि नहीं? आखिर क्यों नहीं मानता? इसलिए कि जब वो छोटा सा मासूम बच्चा था, आप उनके हाथों में मोबाइल दे रहे थे, आप उनके सामने फहश वीडियो देख रहे थे, फहश गाने बजवा रहे थे। आज बाप का ये शिकवा है कि मेरी औलाद मेरा बच्चा मेरी बातें नहीं मानता। बताओ वो बच्चा कैसे बातें मानेगा? क्या वो बच्चा आपके आयब को आपके इस बुरी हरकत से वाकिफ नहीं है? वो बच्चा पहले देख चुका है कि मेरा बाप मेरी माँ मेरे सामने गंदी फिल्में देखा करते हैं, लिहाजा अब उस बच्चे को रोकना इंतहाई नामुमकिन हो गया। क्यों? हम और आप एक पौधे की मिसाल ले लें, एक छोटा सा दरख्त जब जमीन से उगता है और उसको सीधा करने की कोशिश की जाती है तो वो दरख्त सीधा चला जाता है। जाता है कि नहीं जाता है? एक लकड़ी लगा दी जाती है कहीं पर, बांस के जरिए से उसे सीधा करने की कोशिश की जाती है, वो बचपन की वजह से फिर जवान होते हुए लंबा हो जाता है। लेकिन अगर बचपन में हमने उस दरख्त को उस दरख्त की निगहबानी नहीं की, निगरानी नहीं की, तो वो मुख्तलिफ अंदाज अख्तियार करता है और वो पेड़ बकले की शक्ल अख्तियार कर लेते हैं। आज इसी तरह का माहौल हमारे और आपके माशरे का हो गया है कि आज हम और आप ये कहते हैं ये तो मेरी छोटी सी बच्ची है, ये तो मेरा छोटा सा बच्चा है, इन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मुसलमानों, ऐसा हो ही नहीं सकता। एक दो साल का बच्चा जब उन्हें हस्बी रब्बी जल्लल्लाह सुनाया जाता है, वो बच्चा पढ़ने लग जाता है। मैं एक जगह पे तकरीर कर रहा था, मैंने कहा कि आज शादियों के अंदर जो मिलाद का प्रोग्राम मुनाकिद होता है, तो आज हालत ये है कि आगे गाना पीछे गाना बीच में मौलाना। अचानक लाइट चली गई, माइक बंद हो गया, बस वो बच्चा जिसने सुन रखा था वो कह रहा है आगे गाना पीछे गाना बीच में मौलाना। बतलाइए, बच्चे का जहन कंप्यूटर सा होता है, उसका जहन बिल्कुल खाली होता है, जो बातें आप कहेंगे वो बात उसके जहन के अंदर उतर जाता है। तो ऐसे वक्त में हर माँ बाप को चाहिए कि वो अपने बच्चों की निगरानी रखे, अपने बच्चों को ये देखे कि मेरा बच्चा गैरों का तरीका कार इख्तियार तो नहीं कर रहा है। अगर वो तरीका इख्तियार कर रहा है तो आप बचपन की जिंदगी से अपने बच्चों की हिफाजत करने की कोशिश करें कि बचपन में उसे बुरी लत ना लगने पाए, वरना जवानी में उसे सीधा करना इंतहाई मुश्किल हो। मेरे बुजुर्गों, आज जितने भी बुजुर्गाने दीन अकाबिरीन उलमाए किराम की जिंदगियों के
के जिंदगियों का मुताला करें, उनके बचपन का मुताला करें, पता चलता है कि उनके माँ बाप की निगरानी बड़ी सख्त रही है, जिसकी वजह से वो बच्चा इतना कामयाब हुआ है। आज इंतहाई अफसोस के साथ ये बात कही जाती है कि आज हमारा माशरा, आज हम में के अफराद ये चाहते हैं कि हमारा बच्चा अंग्रेजी तालीम याफ्ता हो, गरचे वो दीनी तालीम से आरास्ता हो या ना हो, जिसकी नहूसत का असर ये होता है कि हमारी बच्चियां गैरों के साथ राय फरार इख्तियार कर लेती है। क्यों? इसलिए कि उसे दीन का इल्म नहीं है, उसे ये पता नहीं अल्लाह का कुरान क्या फरमाता है, वला तनकिहुल मुशरिकात हत्ता युमिन, वला तनकिहुल मुशरिकीन हत्ता युमिनो, इसे पता ही नहीं अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है, इसे पता ही नहीं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इसलिए जरूरत है इस बात की कि पहले हमारा आप ये तहैया करे, ये अज़्म करे, ये हौसला पैदा करे, ये जज्बा पैदा करे कि हम अपने बच्चों को अंग्रेजी तालीम भी दिलवाए, लेकिन सबसे पहले उन्हें ये सिखलाए कि उनका रब कौन है, उनका दीन क्या है, अल्लाह ने उसे किस लिए पैदा किया, और उनको मरने के बाद आखिर किस जगह पर जाना है, ये सिखलाना बहुत जरूरी है। मेरा मौजू तो कुछ और है, लेकिन मसला यह है कि वक्त की किल्लत है। हमारे हजरत मौलाना मुर्तजा हसन साहब कासमी दामत बरकातहू साबित इमाम खतीब मस्जिद तक्वा रायन मोहल्ला में सौल सीतामढ़ी, और अभी मौजूदा मुतमिन आप हजरात जानते हैं, हजरत भी तशरीफ ले आए हैं, और हर प्रोग्राम का अंदाज यही होता है कि बाद वाले मुकर्रर अगर आ जाए तो जो कर रहे हैं बयान उनको चाहिए कि मुख्तसर कर लें तो ठीक है, खैर है, वरना फिर चिट्ठी कब बढ़ जाए कोई ठिकाना नहीं। फिर इंशाल्लाह कभी जिंदगी रही तो आप हजरात के सामने कुछ बातें सुनाने का मौका मिलेगा। इन्हीं बातों पर अपनी तकरीर खत्म करता हूँ। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।